भाइयों हम लोग अब जा रहे हैं एक बहुत ही ज़्यादा प्रीसियस सामान लेने के लिए। 80,000 हो जाएगा। हमारे साथ है नेताजी। चार लोग जा रहे हो ना, 20-20 हज़ार बांट लो भाई। नेताजी नहीं जा रहे हैं, नेताजी इसलिए 50 अलग से जोड़ दिया। 50 ज़्यादा दे रहे हैं इसलिए। 50 दोगे। तो चलिए आपको दिखाते हैं आगे के सारे रास्ते। कैब से लेके चले ना भाई वो। अबे कैब से मेरे को कैब ही है भाई। अरे महंगा आइटम लेने जा रहे तो कैब से चल ले चलो। है भाई ये। वो कैब ही से हुआ है ना। अब भाई पुष्कर पंत भाई एकदम खाली हो गए, अकाउंट खाली हो गया इनका, तो इसीलिए पैसा नहीं देना चाह रहे हैं, बस फ्री में जा रहे हैं मस्ती करने के लिए। यहाँ नहीं है ना। कंपनी ना, लेकिन यहाँ उमर भाई कहाँ आ गए? भाई कहाँ आ गए? तो ये रहा गुड़गांव, और पुष्कर भाई पहले से ही घुस गए हैं। भाई समझ नहीं आ रहा है हम लोग कहाँ हैं, समझ नहीं आ रहा है। समझ नहीं आ रहा है क्या हो रहा है, क्या हुआ क्या हुआ? गाली नहीं करना है, अपने दिल पे हाथ रख के चलना। बताओ अभी इसमें कहाँ जा रहा है? पाउडर ही पहन के आया भाई। चल भाई। समर भाई देख रहे हैं, अभी जांच करेंगे अच्छे से पहले। विंडोज का ऑप्शन नहीं है। विंडोज का ऑप्शन ढूंढ रहे हैं ये। तो भाई को ये वाला पसंद आया है, खुश है एकदम। अरे कैमरे का ऑप्शन ही नहीं है। कहाँ है ये? मैकबुक देखने के बाद कुछ समझ नहीं आ रहा है हम लोग को, लगता है इसकी भी ट्रेनिंग अलग से लेनी पड़ेगी नाइट में जाके। कभी होगा भाई। पुष्कर भाई ले रहे हैं, पैसा ज़्यादा हो गया है भाई दिवाली पे लूँगा। दिवाली पे लेगा आईफोन। हाँ भाई साहब। अरे भाई तो अनअवेलेबिलिटी की वजह से हमको वापस जाना पड़ रहा है। पुष्कर भाई ने कहीं और बात कर लिया है, तो हम लोग निकलेंगे यहाँ से। दोस्तों हमारी सुंदर सी कैब आ गई है, काफ़ी चीज़ों का प्रचार करते हुए हम लोग अब जा रहे हैं। दोस्तों हम लोग फाइनली इंडिया में आए हैं, अभी तक कहीं स्कॉटलैंड वगैरह चले गए थे। लखनऊ का लुलु मॉल नहीं है ये। समोसा सिंह के शॉप से हम लोग अब हम लोग आगे निकल आए हैं समोसा सिंह के पास से। सॉरी, बहुत दुख है मुझे कि मैं आपको दिखा नहीं पाया समोसा सिंह को। दिख रहा था। पुष्कर भाई पूरी व्यवस्था में लगे हुए हैं कि कम से कम में हो जाए काम। मांगा उससे, तुमने ट्रांसफर करो ना। समर भाई यहाँ स्टोर के मालिक हैं। कितने का है समर भाई? ये देखिए, इसकी क्या स्पेसिफिकेशन है? यहाँ पता है मैक्स है, मैक्स। अपना लगा दे क्या अभी? समर भाई इसी में वो चोरी कर रहे हैं, अपना वाला लगा रहे हैं। मोटू फर्स्ट लुक खाने वाले अंकल नहीं है गाइस। सीधा फर्स्ट लुक गाइस। ये हमारी औकात के बाहर वाला सेब है। चमक गया गाइस। पुष्कर भाई हर एक चीज़ सेटअप कर रहे हैं। पुष्कर भाई ने काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया है इस पे। ओनली डार्क मोड, जिंदगी भी डार्क है। बहुत कड़ी मशक्क़त के बाद हम लोग को आकर मिला, जिसमें बराबर का योगदान रहा इन दोनों का। खुल गया गाइस, खुल गया सिम सिम। एट द एंड हमारा दिन जो है सक्सेसफुल हो गया। पुष्कर भाई की परिश्रम की देन है। तो
बहुत ही ज़्यादा महंगा आइटम मेरे बैग में पड़ा हुआ है। पुष्कर भाई तो ऐसे पूछता है जैसे अपने लिए खरीद रहे हैं। और पुष्कर भाई ने ही अनबॉक्सिंग की है, तो पुष्कर भाई काफ़ी ज़्यादा महान आदमी है। सिक्योरिटी से तरफ जा रहे हैं। यहाँ पर हम लोग अपनी शॉपिंग वॉपिंग करके खड़े हो गए हैं। फिर से 5 स्टार हमारी कैब आने वाली है हमको लेने के लिए। हो गया बुक, बस 5 मिनट के अंदर आ जाएंगे और हम लोग इस खूबसूरत सी जगह को छोड़कर भाग जाएंगे। भाइयों हम लोग जंग जीत के आ गए हैं। अब जंग जीतने के बाद कैसा महसूस हो रहा है भाई? कैसा महसूस हो रहा है जंग जीतने के बाद? भाई अब भूख लग रहा है। अब जा रहे हैं हम लोग कुछ खाने पीने। खा ले भाई, क्या खा के देखना, बहुत टेस्टी लगेगा। ये देखिए गरम रहता है। बहुत ही अच्छी जो गुलाब जामुन आपको दिख नहीं रही होगी। लैपटॉप की खुशी में लगा दो भाई। पुष्कर भाई मुंह मीठा करते हुए, कैसा लग रहा है भाई? अबे वही चीज है बे। क्या? गरम गरम गुलाब जामुन है भाई। ये देखो, इसके लिए एकदम खा रहे थे भाई। इसके लिए एकदम परेशान था ये। दोस्तों के लिए ले लिया हूँ भाई कुछ खाने पीने के लिए। पुष्कर भाई की देन है सब पुष्कर के कहने से हो रहा है। बाकी कुछ लोग वहाँ से आ रहे हैं। आ गए यू कैन दिख रहा है? हाँ दिख गया। भी जाके ये देखो भाई, ये देखो भाई, ये देखो आज आ पार्टी गए। है भाई समोसे की। समोसा खा लो तुम लोग भी। चलो भाई समोसा खा लो। इसी के साथ मैं ये वीडियो ख़त्म करता हूँ। धन्यवाद भाई। मैच हो रहा है क्या भाई?